हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं स्नैपचैट में कोई भी वीडियो रिकॉर्ड करने पर या स्नैप रिकॉर्ड करने पर उसका साउंड नहीं आ रहा है तो कैसे ठीक करेंगे। तो देखिए, फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब देखिए, जहाँ पर सभी ऐप रहते हैं इस सेटिंग्स में आ जाएंगे। तो अब आना है नीचे और स्नैपचैट ऐप को खोजना है। तो देखिए, यहाँ पर स्नैपचैट ऐप, इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद अब देखिए, यहाँ पर परमिशंस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और नीचे आ जाना है। तो नीचे से थोड़ा ऊपर आएंगे तो यहाँ पर नॉट अलाउ का ऑप्शन मिलेगा। इस नॉट अलाउ के नीचे देखिए, जो भी परमिशन है ये सब अलाउ नहीं है, तो इन परमिशन पर क्लिक करना है। फिर देखिए, ऊपर अलाउ का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है, फिर बैक आना है। देखिए, इसका परमिशन अलाउ हो जाएगा और इस तरह से नॉट अलाउ के नीचे जो भी परमिशन बचा रहेगा सभी पर क्लिक करके देखिए, ऊपर अलाउ पर क्लिक करके इस तरह से बैक आएंगे तो सब परमिशन अलाउ हो जाएगा। अब देखिए, माइक्रोफोन में 3 परमिशन है, तो जो सबसे ऊपर ऑप्शन है इस पर क्लिक करके बैक आ जाना है तो इसका भी परमिशन अलाउ हो जाएगा। तो देखिए, हमने सभी परमिशन को अलाउ कर दिया। अब आना है बैक होम स्क्रीन पर और अब प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पर सर्च करना है स्नैपचैट। तो स्नैपचैट ऐप आ जाएगा, इस पर क्लिक करके यहाँ से चेक करना है। अगर इसका अपडेट आया रहेगा तो इसे यहाँ से अपडेट कर लेना। देखिए, हमने अपने फ़ोन में अपडेट कर रखा है। तो इतना चेक करने के बाद अब बैक आना है और अब अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। तो जैसे ही इतना कर लेंगे, फिर स्नैपचैट ऐप पर कोई भी स्नैप रिकॉर्ड करेंगे या कोई वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो उसका साउंड आ जाएगा और कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस तरह से सही कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू।